ધ્યાન કેન્દ્ર બનશે હવે જ્ઞાન અને રોજગારના કેન્દ્રો રાજેશ શુક્લા એક સક્રિય સમાજ સેવક છે અને તે સમાજના વિવિધ ક્ષેત્રોમાં યોગદાન આપી રહ્યા છે તે સામાજિક અને આર્થિક વિકાસને જોડતા હવે સમાજના નાના નાના પરિવર્તનો માટે ઉત્સાહી છે સંગઠનને લાગુ કરવા માટે અને સમાજના સ્તરે સુધારા લાવવા માટે નિર્દેશક અને સંગઠનકર્તાઓ સાથે સહકાર રીતે કામ કરી રહ્યા છે આવો જાણીશું પુરુષોત્તમ નારાયણ શાસ્ત્રીજી શું અખાડા પરિષદ જે ઓથોરિટી છે વર્ષ સુધી સળંગ એક એક પદાધિકારીઓ મળીને સમજાવીને સમાજની જે વાસ્તવિક પરિસ્થિતિ છે એ પરિસ્થિતિમાં સુધારો લાવવા માટે અને સનાતન ધર્મમાં જે પણ ટુકડાઓ છે એને એક કરવા માટે જે લોકો વિકુટા પડી ગયેલા છે કંઈક ઉપર અન્યાય થતો હોય એની સાથે ભેદભાવ થતો હોય કોઈ જ્ઞાતિના કારણે કે બીજા કોઈ કારણે ભેદભાવ થતો હોય તો એનું સંકલન કરવા માટેની જે એક એકની એનજીઓની જે ઈચ્છા હતી એમાં અખાડા પરિષદે પછી છ વર્ષના અંતે અનુમતિ આપી કે હવે આપણે સાથે મળ્યું અને જે સમાજ વંચિત છે મહામંડળેશ્વર પદથી એ સમાજને મહામંડલ પદની નિયુક્તિ કરી તો એ એની શરૂઆત ગુજરાતથી કરવી અખાડા પરિષદના અધ્યક્ષના કહેવા પ્રમાણે આખા ભારતના જેટલા રાજ્યો છે દરેક રાજ્યોમાં જે સમાજને મહામંડળેશ્વર પદ આપવાનું નથી આવતું એ તમામ રાજ્યોમાં એ જ્ઞાતિઓના ધર્માચાર્યોને તે સંતો મહંતોને મહામંડળતર પદ આપવું એવું પડી પરિસ્થિતિ આમને પણ સંજોગોમાં નક્કી કર્યું છે બહુ જ ફાયદા હોગા બહુ જ ફાયદો થશે આનાથી તમે બે વર્ષ ત્રણ વર્ષ પાંચ વર્ષમાં જોજો કે આ જે અભિયાન છે એ જે ક્ષેત્ર એ જે જે સમાજની અંદર આ આનો ફાયદો થશે એ આગળનો સમય બતાવશે પણ અમને એવું લાગે છે અમે જે રીતે બધા મળ્યા એ લોકોને ફીડબેક લીધી તો એના એવું લાગે અમને જાણે બધો સંતોષ થઈ ગયો હોય અને જે વર્ષો જૂના જે પ્રશ્નો હતા એની નારાજગી હતી નારાજગી રીતે દૂર થતી એવું લાગે છે એના પરિણામ સારું આવશે મેં રાજેશ શુક્લા ચીફ સ્ટેટિસ્ટ નેશનલ ઇન્ટેલેક્ચ્યુઅલ એડવાઇઝર એન્ડ ફાઉન્ડિંગ ટ્રસ્ટી વન મોર ચાન્સ हमने ये मिशन छह साल पहले शुरू किया जब ये देखा कि सनातन में हिंदू धर्म में छोटी छोटी गैप है लाइक आपके पास वैल्यू बहुत है आपके गाँव में आपके कस्बों में बहुत ज्यादा आर्टिस्ट हैं बहुत ज्यादा क्राफ्टमैनशिप है लेकिन आप आपस के डिफरेंस की वजह से उसको यूज नहीं कर पा रहे हैं उसके बाद हमने अखाड़ा परिषद को अप्रोच किया अखाड़ा परिषद शंकराचार्य जी ने बनाया सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे पावरफुल परिषद है तेरह अखाड़े हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि कौन से मंदिर कौन से महंत को कौन से संत को महामंडलेश्वर बनाया जाएगा तेरह सौ सालों से किसी भी दलित को किसी भी अनुसूचित जाति जनजाति को महामंडलेश्वर नहीं बनाया गया था महामंडलेश्वर बनाने की प्रक्रिया है कि सारे अखाड़े तेरह के तेरह अखाड़ी इकट्ठा हूँ उसके चेयरमैन और सेक्रेटरी इकट्ठा हूँ लिस्ट स्टार्ट लिस्ट की जाए और उसके हिसाब से महामंडलेश्वर बनाए जाए छोटे मोटे ऑर्गेनाइजेशन ने जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन होते हैं या कई लोगों ने अपने आप महामंडलेश्वर लिख लिया था लेकिन उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिक्नाइज नहीं करती जिसकी वजह से जो आपका कुंभ होता है जो फॉरेन के डेलीगेट आते हैं कल्चरल फेस्ट होता है उनमें उनको इन्विटेशन नहीं मिलता तो हमने स्वामी जी के सहायता से ये काम शुरू किया गुजरात में फिर गुजरात रास्ता दिखा रहा पूरी दुनिया को पहले गांधी जी के रूप में दिखाया फिर सरदार पटेल के रूप में दिखाया अभी भाई नरेंद्र मोदी के रूप में दिखा रहा था तो हमने गुजरात को सेलेक्ट किया गुजरात में करीब हमने चार पाँच महीने मेहनत किया छ महीने वहां से चार लोग शार्ट लिस्ट किए गए शार्ट लिस्ट का मेन क्राइटेरिया था कि वो दलित जात से आने चाहिए या अनुसूचित जनजाति से आने चाहिए अच्छा करैक्टर होना चाहिए अच्छा सामाजिक व्यवहार होना चाहिए कम से कम उनके 20 लाख फॉलोअर होने चाहिए तो चार महामंडलेश्वर हमने सेलेक्ट किए आप लोगों के सामने 30 अप्रैल को एक बहुत बड़े कॉन्फ्रेंस में जहाँ सात आठ लोग थे बहुत बड़ी मीडिया थी देश के बड़े बड़े लोग थे जिसमें अनुसूचित जाति के बहुत बड़े नेता अमर साबले जी थे चाणक्य आई एस जिसने छह से ज्यादा लोगों को आज बनाया उनके चेयरमैन थे आपके एयरपोर्ट के मिस्टर विक्रम मीना जी थे जो गुजरात पूरे एयरपोर्ट के प्रभारी हैं और डीजीपी साहब कमल ओझा जी थे और बाकी दूसरे बहुत सारे रिस्पेक्टेड लोग थे जिनके सामने पूरे विधि विधान से महामंडलेश्वर बनाया गया अब ये हमारा था स्टार्टिंग पॉइंट हम महामंडलेश्वर का रूप हम क्यों चाहते थे मतलब एक बंदा जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ा है तो महामंडलेश्वर में क्यों इतना इंटरेस्ट ले रहा तो मेरा इंटरेस्ट लेने का ये था कि जो काम सरकार को दस साल लगेगा मीडिया को और बड़ी कंपनीज को पचास साल लगेगा वो जो ये महामंडलेश्वर है वो एक साल में कर सकते हैं तो हमारा पहला था नशा मुक्ति कि जो मंदिर है और जो महामंडलेश्वर है वो अपने बगल के एरिया में अपने फॉलोवर्स को नशा से मुक्ति देना तो हमने उनको तीन लाख का टारगेट दिया कि एक साल में तीन लाख लोगों को आपको नशा मुक्त करना पड़ेगा दूसरा टारगेट दिया कि लोकल लोकल फॉर आपके मंदिरों के अगल बगल जितने आर्टिस्ट हैं उनका आर्ट आप हमारे पास हम उनको ग्लोबल प्लेटफॉर्म देंगे जिससे उनका लाइफ को अच्छा वैल्यू मिले और वो लोग इसको अच्छे ढंग से कर पाएंगे तीसरा हमने उनको बताया सनातन को मजबूत करने के लिए तीन लाख घरों में आप हनुमान जी की मूर्ति और एक हनुमान चालीसा रखिए जिससे उन मकानों में हनुमान जी नशे के सबसे खिलाफ देवता के रूप में मतलब जो भी हनुमान जी की पूजा करता है वो नशा से बहुत दूर रहता है तो हमने एक एक दिया कि आपका डिसिप्लिन आएगा हनुमान चालीसा पढ़ने से और हनुमान जी की मूर्ति रखने से आपको बहुत अच्छा नशे के खिलाफ लड़ने का मौका मिलेगा इसके बाद हमने उनको बताया कि हम स्वामी जी के मदद से गुजरात में तीन हाई स्किल ट्रेनिंग सेंटर खोल रहे हैं जहां पे हम गरीब बच्चों को आई एस आई पी एस आई एफ एस और इनकम टैक्स जुडिशरी देंगे जहां पे बच्चे गरीब बच्चे हमको रहने का भी जगह देंगे और जब वो हो जाएंगे जॉब में आ जाएंगे तब उनको 10 साल तक सोसाइटी को अपने इनकम का 10 परसेंट दे के स्वामी जी के रास्ते आपको सोसाइटी को सर्व करना पड़ेगा जिससे सोसाइटी को वो बच्चे भी जो गरीब के बच्चे हैं तो अमीर के और जो रिसोर्सफुल बच्चे हैं उनके साथ कंपटीशन कर सके तो यहाँ हमारा पर्पज है अमीरों के साथ चलना अमीरों के पथ पे चलना ना कि उनसे हेट करके गरीब बने रहना सो तो एक समता मूलक एक इक्वल समाज की स्थापना की तरफ हमारा प्रयास है